क्या आपको भी उंगलियां चटकाने की आदत है? और क्या आपको भी डराया गया है कि इससे आर्थराइटिस या गठिया हो जाएगा? सच तो ये है कि वो पॉप साउंड हड्डियों के टकराने की नहीं, बल्कि जॉइंट्स के बीच सिनोवियल फ्लूइड में गैस बबल्स फूटने की होती है। साइंस कहता है कि उंगलियां चटकने से आर्थराइटिस नहीं होता, लेकिन बार बार ऐसा करने से आपके हाथों की ग्रिप कमजोर हो सकती है और सूजन आ सकती है। तो बिना वजह चटकना बंद करें और अपनी बोन्स का ख्याल रखें। ऐसी ही साइंटिफिक जानकारी के लिए बायोपल्स को फॉलो करें।